कैसे जाएंगे प्लीज, यहाँ हमारे पास ना आए, कृपया नीचे से जाए, गीले हो चुके हैं पूरी तरह। देखिए पापा आ चुके हैं। यहाँ मैंने स्टे किया आंटी जी के घर करके। ये इनका हॉल है जो कि बहुत ही प्यारा है, और यहाँ का व्यू, वाह लुक। इस पहाड़ी पर भी गई थी मैं, देखो देखो, ये है नीचे छतरी गाँव, और ये वाली जो पहाड़ी है ये है कुल्लू की पहाड़ी, और ये साइड वाली जो यहाँ पे बादल दिख रहे हैं ये है शिमला की पहाड़ी। और ये खुशी आ गया है, हाँ जी कर रहा है, इसको दिखने का धूप में। सेब नहीं आया कहाँ? नहीं, हम वीडियो बना रहे हैं, होम टूर खुशी का रूम बताती हूँ आपको। ये इसका बचपन का रूम था, अभी मैं सब सारा वही में हूँ। यहाँ का व्यू बहुत प्यारा है, लुक वाह। जो मैं यहाँ पे रही 3 दिन, ये खुशी के रूम में रही मैं, बहुत प्यारा है। और ये मेरा लगेज, और ये है भानु का रूम, वाह जस्ट लव दिस व्यू। दूर से पहाड़ियाँ नजर आ रही हैं बहुत सुंदर सुंदर, और इनका मेन गेट। दैट्स इट, ओके बाय। सेब दिखा देते हैं जो नीचे वाला रूम है, ये मेरे सूट्स, और ये बहुत यहाँ पानी से भरी हुई है। इनका ग्राउंड फ्लोर है, और यहाँ पे एप्पल स्टोर देखिए, ये थोड़े अच्छे वाले सेब, जो उससे ज़्यादा अच्छे, अभी पैकिंग करनी बाकी है, और कुछ अंदर रखे हुए हैं। वाह नीचे सोइए, नानी जी घास लेके आए हैं, वो थक चुके हैं। ओके बाय। ये हम आ चुके हैं खुशी के गांव, ये खुशी का घर और भानु का। मैं फोटो निकालने के लिए आ रहा हूँ यहाँ पर, और ये नानी जी घास निकाल रही है काऊ को घास काटते हुए। और मैं दिल्ली, ये हमारे अंकल जी आंटी जी सेब निकाल रहे हैं, और साथ में बारिश लगी है खुशी है। मैं भी चेक कर रहा हूँ, जा तो हम सेब नहीं तोड़ते।